तो जोहार सभी को, स्वागत है आपका रांची के पास स्थित ये पतरातू में पलानी फॉल है। और ये देखिए खूबसूरत फॉल, जो नज़ारा कितना खूबसूरत है। और ये बहुत ही प्यारा सा फॉल है, मनोरम दृश्य है और आप काफ़ी एंजॉय करेंगे यहाँ। अभी यहाँ पे भीड़ भाड़ काफ़ी कम है, जिस वजह से ये अनडिस्कवर्ड है। तो अभी धीरे धीरे करके लोग इसे जान रहे हैं, मगर वाकई में ये बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है, पलानी वाटरफॉल। पतरातू डैम जो रिजॉर्ट है वहीं से रास्ता कटती है और करीब 3 किलोमीटर के बाद आपको ये फॉल, ये खूबसूरत सा फॉल जो है वो देखने को मिलेगा। कुछ जगहें दिखती नहीं हैं, महसूस होती, जहां आवाजें धीमी हो जाती हैं और दिल थोड़ा हल्का। यह सिर्फ एक झरना नहीं है, यह एक ठहराव है। पलानी वाटरफॉल, जहां वक्त रुकता नहीं लेकिन भागना बंद हो जाता है। बिल्कुल ही सुगम स्टेप्स वाले ये सीढ़ी बने हुए हैं, बहुत आराम से आप उतर सकते हैं। और ये सीनियर सिटीजन फ्रेंडली वाटरफॉल है और हम फॉल के बेहद करीब पहुंचते हुए, और ये देखिए नज़ारा। अगर मन भारी हो तो ऐसी जगहें खुद ही रास्ता दिखा देती हैं। इस पल को लाइक कीजिए, सेव कर लीजिए, ताकि आपके अगले सुकून भरे सफ़र की शुरुआत यहीं से। फॉलो कीजिए, सफ़र अभी जारी है।